मैं ग्रोसरी स्टोर में हूँ और कंटेस्टेंट्स मेरे मीट स्टिक्स टेस्ट करके रेटिंग देंगे। 1 मेरा मीट स्टिक ट्राई करके बताओगे ये कैसा? बिल्कुल, ये टेरियाकी फ्लेवर है। बहुत बढ़िया, बताओ कैसा लगा? Muy bien, muy bueno. जैक्सन, क्या मीट स्टिक खाकर बताओ कैसा है? ये टर्की फ्लेवर है, कैसा लगा? बढ़िया, डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। इस ग्रोसरी स्टोर में तुम इनमें से कितने खा चुके हैं? पता नहीं, कम से कम 100 ऊपर तो खाए होंगे। इस ग्रोसरी स्टोर में कितने दिन से हो? 120 दिन। लगभग 120 दिन। ये 10 लाख डॉलर्स के लिए कम्पीट कर रहे हैं तो ठीक है, बताओ कैसा लगा? बहुत अच्छा है, मैं और लेने वाला हूँ। हे जल्दी, इसे ट्राई कर सकते हैं। ये जैक लिंक मीट स्टिक्स है जो देश भर के वॉलमार्ट में अवेलेबल है। इसमें 0 शुगर है। 10 में से 10 कर ये अच्छा है। वॉलमार्ट जाकर खुद ट्राई करो।